engineering from IIT. He did not take up any posh corporate job, but followed his first passion of teaching and setting up the Keystone University of Education in Ahmedabad. Really proud of you, sir, and congratulations, and looking forward to many more such ventures coming up. Today we are going to do this half angle formally, which is basically second part of solution of triangle or properties of triangle. Half angle formula mein there will be sine a by 2, cos a by 2, tan a by 2, then sine b by 2, then sine c by 2, cos b by 2, tan b by 2, cos c by 2, and tan c by 2. साइन ए बाई टू का फॉर्मूला होता है एस माइनस बी एस माइनस सी अपॉन बी सी, वेयर एस इज सेमी पेरीमीटर. सेमी पेरीमीटर बोलने का मतलब हुआ ए प्लस बी प्लस सी बाई टू, ए प्लस बी प्लस सी बाय टू. साइन बी क्या होगा? साइन बी हो जाएगा, देखना साइन ए में बी और सी माइनस थे, तो साइन बी में ए और सी माइनस होंगे, तो एस माइनस ए एस माइनस सी अपॉन ए सी हो जाएगा. एंड साइन सी विल बी दैट इज योर फॉर्मूला योर होमवर्क एक्चुअली. कॉस ए बाई टू का अगर मैं बात करता हूं तो वो होता है एस एस माइनस ए अपॉन बी सी, एस एस माइनस ए अपॉन बी सी. कॉस बी क्या हो जाएगा? कॉस बी हो जाएगा एस एस माइनस बी अपॉन ए सी. And cos C by 2 will be your homework. Tan A by 2 ka baat. Tan A by 2 if I say, so that will be sin A by 2 upon cos A by 2. Sin A by 2 upon cos A by 2 will give you S minus B S minus C upon S S minus. So this is actual formula. Similarly, we can find formula for tan b by 2 and tan c by 2. Lekin, hum ye formula use karte nahi hai. Let us multiply s into s minus a in the numerator and denominator. S s minus a jo hai humne upar niche multiply kiya, to niche square ho gaya. Now, numerator mein agar dekhoge to kya hai? Numerator is under root s s minus a s minus b s minus c, and that is called delta. Heron's formula आपने पढ़ा होगा, तो this is delta upon root हटाएंगे तो s s minus a आ जाएगा. तो सही तरीके से अगर देखा जाए तो जो formula लिखा है वही formula होता है, but उसको transform करके we have got delta upon s s minus a. So I'm always going to use this formula only. I never will be using S minus B, S minus C upon S, S minus A. So we can even write this here. This is delta upon S, S minus A. Would it be tan B by 2? Delta upon S, S minus B. And tan C by 2? That is your homework. So this is about the half angle formula. Now one part is remaining, that is circles connected to triangle or uska radii called radii of circle. Wo abhi karenge. Uske pehle let's do some questions. Let's do some examples. So first example is A equals to 3, B equals to A, and sine A equals to 5 by 13. Then you have to find number of possible triangles. Kitne triangles possible honge? If you remember, solution of triangle, matlab iske pehle wale video mein, I told you ki 5 cases hote hain. Usme se poocha sirf ek hi jata hai, and that is ambiguous wala case. Ambiguous wala case kyun poocha jata hai? Usi mein thoda kuch dimag lagane ka hai. Rest 4 parts are very simple and easy. So, what we can do is, if we even don't remember that, then also we have to think about ki whether we use sine rule or cosine rule. To sine rule kab use karte the, if you remember,
जब एक साइड और एक एंगल का पेयर पता हो. सो हेयर वी नो अ पेयर ऑफ ए एंड ए, सो वी आर गोइंग टू यूज साइन रूल. तो ए अपॉन साइन ए विल बी व्हाट? 3 अपॉन 5 बाय 30 equal to b upon sin b equal to c upon sin c. Using this we will get sin b equals to bolo 40 by 39. sin b ka value aayega 40 by 39. So b ka value kya ho gaya? sin inverse 40 by 39. ye ek value, dusri value पाई माइनस साइन इनवर्स 40 by 39. लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, बिकॉज दिस नंबर इज बेसिकली 40 by 39 विच इज ग्रेटर देन 1, और 1 से बड़ा अगर है तो साइन का वैल्यू हो ही नहीं सकता, एंड सो वी गेट नो सॉल्यूशन एट ऑल. द सेम क्वेश्चन वी कैन सॉल्व यूजिंग कोसाइन रूल ऑल्सो. कोसाइन रूल से सॉल्व करेंगे देन ऑल्सो वी विल गेट द सेम रूल, बट साइन इज प्रेफरेबल ओवर कोसाइन रूल, सो वी प्रेफर साइन रूल. अब अगर साइड्स की बात कर रहे होते तो कोसाइन रूल यूज करते, बट इट्स नॉट लाइक दैट. इफ वी हैव अ फ्रीडम ऑफ चूजिंग, सो वी विल पिक साइन रूल. नाउ लेट्स गो टू नेक्स्ट एग्जाम्पल. नेक्स्ट एग्जाम्पल आई हैव इज साइन ए माइनस बी अपॉन साइन ए प्लस बी. नाउ वी हैव टू कन्वर्ट दिस टू साइड्स. एंगल्स हैं, एंगल्स को हमें साइड्स में कन्वर्ट करना है. एंगल्स को साइड में कन्वर्ट करना इज वेरी सिंपल. दैट इज बेसिकली अ यूज ऑफ एन एप्लीकेशन ऑफ साइन रूल. इफ यू रिमेंबर द साइन रूल वॉज ए अपॉन साइन ए इक्वल टू बी अपॉन साइन बी equal to c upon sin c. Yes. So using this we can say that ki a is lambda sin a, b is lambda sin b, and c is not your homework, I'll do it here only, lambda sin c. So this sin rule is also used to convert sides to angles or sine of angles to sides. So, जब भी आपको साइड को एंगल में बदलना हो, वी कैन यूज दिस साइन रूल, एंड दिस इज अ मेजर एप्लीकेशन ऑफ साइन रूल. वी विल बी यूजिंग सो मेनी टाइम्स. सो हियर व्हाट वी गेट इज साइन ए माइनस बी अपॉन साइन ए प्लस बी. तो व्हाट वी कैन डू इज कि साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा दो. साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. साइन ए का वैल्यू आपको पता चल गया, ए लैम्डा, लैम्डा ए या ए अपॉन लैम्डा, जो भी आप यूज करना चाहें. कॉस बी का फॉर्मूला आपको साइड्स के टर्म में पता ही है. फिर क्या आएगा? फिर आएगा कॉस ए और साइन. तो दैट वे यू विल बी एबल टू मैनेज. नीचे साइन ए प्लस बी में वही हो जाएगा, बट बीच में प्लस आ जाएगा. बट इंस्टेड ऑफ दिस वी विल यूज सम अदर टेक्निक, एंड दैट इज देयर इज अ फॉर्मूला of trigonometry, if you remember, that will help you. Kaise? Let us multiply numerator and denominator by sin a plus b. What do we get in numerator? Sin a plus b into sin a minus b is a formula of trigonometry, direct formula, and that is bolo sin square a minus sin square b. डिवाइडेड बाय क्या है? साइन स्क्वायर ए प्लस बी. नाउ वी नो दैट ए अपॉन साइन ए इक्वल टू बी अपॉन साइन बी इक्वल टू सी अपॉन साइन सी इक्वल टू लैम्डा. सो व्हाट वुड बी ए? ए विल बी लैम्डा साइन ए. अगर मैं बोलू साइन ए क्या होगा, तो साइन ए विल बी ए अपॉन लैम्डा. वी कैन ऑल्सो यूज that is lambda equal to 1 by k. Now what is this? Sin a, sin a will be a k, sin b will be b k, sin c will be c k. Basically constant hai. So 1 upon lambda likho ya k likho, doesn't make any difference, but just to differentiate between these two,
to make you comfortable with that, I have chosen another number 1 by k. So sine square a will become a square k square. Sine square b ka bhi ho jayega. Niche kya kar? Niche dekhna. This is sine pi minus c. A, B, C are sides or angles of a triangle. तो उनका sum pi होगा और pi minus c का sine क्या होता है? Sine c होता है. तो sine square a minus sine square b upon sine square c. So this will be k square a square, k square b square, k square c square. ना सारे k square cancel कर देंगे तो a square minus b square upon c square is the correct answer. Now let's solve this equation by basic simple method जो आपके दिमाग में आएगा शायद. Sin a cos b minus cos a sin b, sin a cos b plus cos a sin b. Sin a को we can write lambda a या k a, तो write k a. Cos b का formula क्या हो जाएगा? A square plus C square minus B square upon 2AC. Minus sine B will be KB and cos A will be B square plus C square minus A square upon 2BC. Niche same plus A. वैसे ये भी अच्छा तरीका नहीं है क्योंकि I have told you कि first preference is sine rule. Second preference will be projection formula. आपको cosine rule का use तो मरी गिरी हालत में करना है कि जब और कुछ ना हो रहा हो. लेकिन आपके हिसाब से कर रहा हूँ इसलिए I'm using the direct formula. Now what we see that ये a a cancel हो गया, ये b b cancel हो गया. सारे के सारे k cancel हो जाएंगे ऊपर नीचे. So what we are left with is ऊपर LCM आएगा 2c. एंड न्यूमरेटर में सी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आएगा 2a स्क्वायर प्लस 2a स्क्वायर माइनस 2b स्क्वायर, 2 टाइम्स a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर, फिर 2 से 2 भी कैंसिल हो गया. डिनोमिनेटर विल बी a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, नहीं डिनोमिनेटर में क्या आएगा? नीचे 2c आएगा, एलसीएम तो सेम ही रहने वाला है. न्यूमरेटर में क्या होगा? समझो कि ये माइनस इज नाउ प्लस और ये माइनस अगर प्लस हो गया तो a स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, b स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, 2c स्क्वायर आ जाएगा. ये 2 2 कैंसिल हो गया. नाउ दिस c कैंसिल एंड वी गेट a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर अपॉन c स्क्वायर. But as I said, it is better to use projection formula. तो denominator में देखना, denominator में है k a into cos b plus k b into cos a. Now this a cos b plus b cos a क्या हो जाएगा? A cos b plus b cos a is basically c. तो सीधा सीधा ये k c आ जाएगा और k टू k कैंसिल हो चुका है तो सीधा सीधा c जो यहाँ पे आया था वही c आ जाएगा एंड वी गेट अ फास्टर सॉल्यूशन. बट न्यूमरेटर में माइनस है तो a cos b माइनस b cos a जैसा कुछ नहीं होता है. तो ऊपर आप प्रोजेक्शन फॉर्मूला नहीं लगा सकते, तो ऊपर वी कैन यूज कोसाइन रूल एंड नीचे वी कैन स्किप कोसाइन रूल एंड वी कैन यूज प्रोजेक्शन फॉर्मूला. बट स्टिल फॉर्मूला जो मेथड है वो तो फर्स्ट वाला ही ज्यादा अच्छा है. So this was another question. Next question. Cot A by 2, देखो half angle का formula है, plus cot B by 2, याद आया कुछ? Tan A by 2 का formula था delta upon SS minus A, तो ये क्या हो जाएगा? SS minus A upon delta. फिर है a sin स्क्वायर b by 2 plus b sin स्क्वायर a by 2. क्या समझ में आया? कि sin b by 2 का भी फॉर्मूला हमें पता है, s minus a s minus c upon bc का रूट.
लेकिन कुछ और दिमाग में आना चाहिए, ट्राई करो जरा, थिंक ऑफ इट, रीड द एक्सप्रेशन एंड समथिंग विल स्ट्रक टू योर माइंड. ए साइन स्क्वायर बी बाई टू प्लस बी साइन स्क्वायर ए बाई टू, कुछ कुछ ए कॉस बी प्लस बी कॉस ए प्रोजेक्शन फॉर्मूले जैसा दिख रहा है. प्रॉब्लम यह है कि कॉस बी है नहीं, यहाँ पे साइन स्क्वायर बी बाई टू है, और वो तो क्लियर है कि वन प्लस कॉस थीटा इज टू कॉस स्क्वायर थीटा बाई टू एंड वन माइनस कॉस थीटा इज टू साइन स्क्वायर थीटा बाई टू. तो दिस साइन स्क्वायर बी बाई टू कैन बी रिटन एज वन माइनस कॉस बी अपॉन टू एंड दिस साइन स्क्वायर ए बाई टू वन माइनस कॉस ए अपॉन टू. टेक अ पॉज एंड थिंक अबाउट इट. कोट ए बाई टू तो सिंपल है, एस एस माइनस ए अपॉन डेल्टा एस एस माइनस बी अपॉन डेल्टा. इधर देखोगे तो एस बाई डेल्टा कॉमन आया, एस माइनस ए प्लस एस माइनस बी विल बिकम टू एस माइनस ए माइनस बी. यहाँ वन बाई टू कॉमन ले लेता हूँ मैं, तो आया ए माइनस ए कॉस बी प्लस बी माइनस बी कॉस ए विच विल बी एस बाई डेल्टा. वॉट इज दिस टू एस माइनस ए माइनस बी? 2s होता है a प्लस बी प्लस सी. ए प्लस बी प्लस सी माइनस ए माइनस बी करोगे तो c आ जाएगा. नाउ दिस 1 बाई टू, ये a और b मैंने लिख दिया, और माइनस में क्या है, a cos b माइनस b cos a, a cos b माइनस b cos a. माइनस कॉमन लिया तो क्या मिला, a cos b प्लस b cos a एंड दैट इज c. सो दिस इज what we are getting. So this could be an answer if it is in the option. If not, then I am going to simplify it further. Now look at this. ये मैं side में लिखता हूँ. A plus B minus C. A plus B minus C होता है 2s minus 2c. Something you should remember. देखना 2s का मतलब A plus B plus C. उसमें से 2c माइनस किया तो एक c कैंसिल हो गया और एक नेगेटिव अलग से आ गया. सो दिस वी कैन राइट 2 टाइम्स s माइनस c 1 बाय 2 s c बाय डेल्टा. 2 से 2 कैंसिल हो गया तो मिला s s माइनस c बाय डेल्टा इनटू c. व्हाट डू यू सी, c इज c, s s माइनस c बाय डेल्टा इज tan c बाय 2. दिस इज tan c. C tan C by 2. वापस से देख लो, cot का फॉर्मूला लगाया, cot A by 2, cot B by 2. Sin square B by 2 का फॉर्मूला लगा सकते थे. We can use the formula of sin square B by 2 and sin square A by 2 also. But preferable to that, I try to use projection formula, जो काफी अच्छा रहा. Now we will solve the same question by normal routine also. That is S S minus A upon delta plus S S minus B upon delta into A. Sin square B by 2. That is S minus A S minus C upon AC plus B. Sin square A by 2. S minus B S minus C upon BC. Now, first वाले में देखोगे तो S by delta common आया. 2s माइनस ए माइनस बी, ये a a ये b b कैंसिल हो गया, एलसीएम आ गया c, और s माइनस c कॉमन भी आ गया, बचा s माइनस a प्लस s माइनस b. नाउ व्हाट वी आर गेटिंग इज s बाय डेल्टा 2s माइनस a माइनस b वाज व्हाट, c, क्योंकि 2s इज a प्लस b प्लस c. 2s माइनस ए माइनस बी, वापस से क्या मिला, c अपॉन c s माइनस, ये कैंसिल हो गया. नाउ s s माइनस c अपॉन डेल्टा इज tan c बाय 2, और ये अपना पुराना एक c. तो फाइनल आंसर अगेन इज c tan c बाय 2. तो बोथ द मेथड्स आर इक्वली गुड एंड वी गॉट द सेम रिजल्ट.
Now the next example is A sine B minus C. A sine B minus C ka summation. So here what we have is A sine B minus C. Sigma hatayenge to what we get? A sine B minus C plus B sine C minus A plus C sine A minus B. Now we have to either convert everything to sides or everything to angle. If not possible, then projection formula, and still not possible, then cosine rule. So let's try किसी भी तरीके से साइड में साइड को एंगल में कन्वर्ट करना तो बहुत आसान है. लैम्डा साइन ए हो जाएगा, फिर साइन बी. तो दिस इज मेथड वन. आई विल से दिस इज लैम्डा साइन ए इनटू साइन बी माइनस सी प्लस प्लस. लैम्डा कॉमन ले लेते हैं. साइन ए के साथ आएगा साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. अब ये अंदर के सारे टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे. दिस इज व्हाट आई थिंक. तो अगर सारे टर्म कैंसिल हो गए तो आंसर जीरो आ जाएगा. सेकेंड मेथड लेट मी ट्राई. सेकेंड मेथड में व्हाट वी कैन डू इज वी कैन एक्सपैंड देम. एक्सपैंड करेंगे तो आएगा लैम्डा साइन ए साइन बी कॉस सी साइन ए कॉस बी साइन सी एंड सो ऑन. साइन ए साइन बी जो साइन है उनको आप करके आ सकते हो लैम्डा ए या ए बाई के बी बाई के वैसा रिड्यूस कर सकते हो. देन वी कैन यूज प्रोजेक्शन फॉर्मूले. फिर से सारे कैंसिल हो जाने चाहिए एंड आंसर वुड बी जीरो आई सपोज. बट इसका जो बेस्ट मेथड है दैट इज कन्वर्ट एवरीथिंग टू एंगल. सो ए विल बिकम लैम्डा साइन ए इनटू साइन बी माइनस. नाउ हाउ इज दिस ए कनेक्टेड टू बी माइनस सी या बी और सी. सो दिस इज बेसिकली पाई माइनस बी प्लस सी. जो बी प्लस सी होता है वो पाई माइनस ए होता है. तो ए को वी कैन राइट पाई माइनस बी प्लस सी. ये बी और सी के ऊपर एक लाइन बनाई है मैंने दैट इज कॉल्ड लाइन ब्रैकेट जो स्मॉल ब्रैकेट से भी छोटा होता है. नाउ साइन पाई माइनस थीटा इज साइन थीटा. लैम्डा बाहर ले आते हैं. नाउ दीज टू विल बी मल्टीप्लाइड टू गिव साइन स्क्वायर बी माइनस साइन स्क्वायर सी. और अब जब इसको एक्सपैंड करेंगे तो आएगा साइन स्क्वायर बी माइनस साइन स्क्वायर सी. सेकेंड पार्ट क्या आएगा साइन स्क्वायर सी माइनस साइन स्क्वायर ए. थर्ड पार्ट क्या आएगा साइन स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर बी. नाउ इफ यू सी साइन सी कैंसिल साइन ए कैंसिल साइन बी कैंसिल. तो आंसर जीरो आउट. सो दीज आर द थ्री वेज वी कैन प्रोसीड. एक तो एंगल में कन्वर्ट किया फिर एक ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला लगाया साइन ए प्लस बी इंटू साइन ए माइनस बी इक्वल टू साइन स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर बी. सेकेंड हमने एक्सपेंशन करके प्रोजेक्शन फॉर्मूला लगाया और एक प्रोजेक्शन करके पूरा का पूरा ओपन करके सीधा कैंसिल हो गया. और खराब करना हो तो यू कैन यूज कोसाइन रूल ऑल्सो. यहाँ पे जो कॉस की वैल्यूज है वो कॉस में कोसाइन रूल लगा करके भी और भी आप लेंथी और गंदा कर सकते हैं. तो दिस इज योर पिक कि आप कौन सा पिक करना चाहते हैं. फर्स्ट इज एक्चुअली बेटर सॉल्यूशन बट मोर कॉन्सेप्चुअल. तो हाँ इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए फर्स्ट मेथड इज ओके गुड. बट इस कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूं तो थर्ड वाला कॉन्सेप्ट ज्यादा अच्छा है. इस पे फोकस करेंगे यू विल बी एबल टू मैनेज सम मोर क्वेश्चंस. Okay, next question is in a triangle ABC angle C is 60 degree. 1 upon A plus C
plus 1 upon b plus c is lambda upon a plus b plus c. You have to find the value of lambda. Options are 1, 2, 3 and none of these. So if you see all the whole solution, the whole result is in sides. So you have to side mein convert karna hai. Aur sides mein convert karne ke liye cos hi better option hota hai. So cos 60 will be a square plus b square minus c square upon 2ab. अब ये इक्वल टू 1/2 है cos 60 की वजह से. 2 2 कैंसिल हो गया तो हमें मिला a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस c स्क्वायर इक्वल टू a. नाउ जब आप इसको सिंपलीफाई करेंगे वहां पर ये रिजल्ट यूज करेंगे सो यू विल गेट द वैल्यू. तो स्टार्टिंग वाज वेरी सिंपल, मतलब जो भी आप बोले कि हमें कोसाइन रूल लगाना है, दैट वाज योर स्टार्टिंग. Now you have a relation between sides. अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यू विल गेट लैम्डा इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी इंटू, इसका एलसीएम लिया तो ए प्लस सी बी प्लस सी, ऊपर आएगा ए प्लस बी प्लस टू सी. इसको पूरा सिंप्लीफाई करके ये वैल्यू उसमें पुट करेंगे, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू सी स्क्वायर प्लस ए बी, जहां भी जो भी जरूरत होगा. Then you'll be able to find the value of lambda. Isko try karenge, you'll be able to find the solution. Next solution is, next question actually is 2 cos A upon A is cos B upon B is 2 cos C, plus 2 cos C upon C equal to a by bc plus b by ca, then find angle a which is 30 degree 45 60 or 90 that you have to find. What do you think? The first thing that comes to the mind is cosine root, kyunki aur koi option yahan dikh nahi raha hai. Halanki if you want we can try to manage with projection formula also. So we can try, if not possible then ultimately we have to go to cosine. Left में अगर हम देखेंगे तो मिलेगा 2bc cos a, LCM ले लिया मैंने abc, plus ac cos b plus 2ab cos c, यहाँ पे LCM ले लिया abc तो a square plus b square ये cancel. Now what do you think of this? एक काम करते हैं, 2 बी सी कॉस ए को बी सी कॉस ए प्लस बी सी कॉस ए दो बार लिख देते हैं, ए सी कॉस बी, फिर ए बी कॉस सी और ए बी कॉस सी. नाउ इफ आई सी दिस सी कॉस ए, सी कॉस ए के साथ हमें क्या चाहिए होगा, ए कॉस सी. तो ए कॉस सी और बी कहीं है, a cos c and b, a cos c and b यहाँ. तो इन दोनों में if I take b cos, I will get c cos a plus a cos c. Now second part blue underline करता हूँ मैं. c cos a है b के साथ, तो a cos c है b के साथ, a cos c है b के साथ, तो b common लिया तो c cos a plus C cos A plus A cos B और बच गया अपना AC cos B. तो now what we do is C cos A plus A cos C is equal to क्या था पहले, B square plus A square ये वाला part. तो C cos A plus A cos C is B, B and B is B square cancel. C cos A plus A cos B is C, C cos A plus A cos C. Blue वाले में A cos C है. तो this will be B and B, B square वापस आया. Okay. तो this is not cancel. तो this is B square plus AC cos B equal to A square. Now simple.
कोसाइन रूल का लगाना ही पड़ेगा आपको. तो व्हेन वी विल यूज कोसाइन रूल, व्हाट डू आई गेट? ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अपॉन टू ए सी. नाउ ए सी कैंसिल हो गया तो मिला टू बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज टू ए स्क्वायर. एक ए स्क्वायर कैंसिल, एक बी स्क्वायर कैंसिल, तो मिला बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर. एंड दैट मीन्स दिस इज पाइथागोरस थ्योरम ट्रू फॉर राइट एंगल ट्रायंगल. हाइपोटेन्यूस इज ए, तो ट्रायंगल एंगल ए विल बी 90 डिग्री. तो दैट इज वन वे टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. A cos square C by 2 plus C cos square A by 2. You remember something? Then A, B, C are in AP, GP, HP, none of these. What do you remember? एक तो आपको cos a by 2, cos c by 2 का फॉर्मूला याद आ सकता है. बट what I remember is प्रोजेक्शन फॉर्मूले जैसा दिख रहा है, a cos c plus c cos a. तो अगर इसे cos c में बदलना है तो I will write 1 plus cos c by 2. आपको ये फॉर्मूला याद रखना है. There is no substitute for that, no other option you have. You have to remember this formula. Which formula? 1 plus cos theta is 2 cos square theta by 2. 1 minus cos theta is 2 sin square theta by 2. Now what we can do is, ye 2, 2, 2 cancel ho jayega. A plus A cos C, C plus C cos A equal to 3B. Now what? A cos C plus C cos B, A is B. तो बच्चा दिस इक्वल टू 3b, a प्लस c इज 2b, एंड सो दे आर इन ap. एंड इफ यू यूज सिंपल हाफ एंगल फॉर्मूला देन ऑल्सो वी विल गेट द सेम थिंग. cos c by 2 होगा s s माइनस c अपॉन ab प्लस c. cos a by 2 होगा s s माइनस a अपॉन bc. ए से ए कैंसिल हो गया, सी से सी कैंसिल हो गया, तो एलसीएम में आ गया बी, एस हो गया कॉमन, तो एस माइनस सी प्लस एस माइनस ए इक्वल्स टू 3b बाय 2 दिया है. नाउ एस माइनस सी प्लस एस माइनस ए मतलब 2s माइनस ए माइनस सी एस बाय बी इक्वल टू 3b बाय 2. 2s माइनस ए माइनस सी क्या होगा? b होगा, क्योंकि 2s क्या होता है? a प्लस b प्लस c. सो व्हाट वी आर गेटिंग इज 2s इक्वल टू 3b, मतलब a प्लस b प्लस c इक्वल टू 3b, मतलब a प्लस c इक्वल टू 2b, मतलब a b c आर इन ap. Let's go to next question, and that is, perimeter of a triangle is 6 times AM of sines of angles of triangle. Triangle के angle के sine का AM, मतलब sin A, sin B, sin C का arithmetic mean, and that will be sin A plus sin B plus sin C upon 2. Arithmetic mean मतलब simple mean. और पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर होता है a प्लस b प्लस c. तो पेरीमीटर इज 6 टाइम्स ऑफ दिस साइन a b c. व्हाट वी कैन डू इज, या तो साइड को एंगल में या एंगल को साइड में. क्या करना है? साइड को एंगल में बदलते हैं तो दैट विल गिव यू लैम्डा साइन a प्लस लैम्डा साइन b प्लस लैम्डा साइन सी. ओहो, ये कैंसिल हो गया, लैम्डा का वैल्यू 3 आ गया,
So what do we need is, अच्छा, a equal to 1 दिया है तो एंगल a पूछा गया. a equal to 1 if it is given, then what is sin a, sin b, sin c? तो remember a equal to lambda sin a, b equal to lambda sin b, c equal to lambda sin c, जो हमारा basic understanding है, basic assumption है. तो 1 equal to 3 into sin a. तो sin a क्या मिल गया? 1/3. एंगल पता है किसी को 1/3 कब होता है? नहीं पता, कोई बात नहीं, चलेगा. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, a is to b is to c equals to 4:1:1, then find a upon a plus b plus c. Basically, it was the question was the longest side to perimeter का ratio find करना. Angles का ratio अगर given हो तो this is very good thing कि angles का ratio अगर 4:1:1 है तो ये हो जाएगा 4 lambda, ये हो जाएगा 1 lambda, ये हो जाएगा 1 lambda. This lambda is different from that lambda. So 6 lambda is 180, lambda is 30. So I will say A is 120 degree, B is 30 degree, and C is 30 degree. So now we can easily find sin A, sin B, sin C. So sin A will be √3/2, sin B and sin C. Now the question is A upon A plus B plus C, मतलब lambda sin A upon lambda sin A plus lambda sin B plus lambda sin C. So what we get is √3/2 divided by √3/2 plus 1/2 plus 1/2. That is √3 upon √3/2 is the ratio. एक और चीज मेरे दिमाग में आई. क्वेश्चंस में दिया होता है कि ट्रायंगल के एंगल्स आर इन एपी. एंगल्स एपी में है इसका मतलब क्या होता है? एंगल्स एपी में है इसका मतलब होता है एंगल्स आर 60 माइनस थीटा 60 एंड 60 प्लस थीटा. मतलब मिडल एंगल तो 60 ही होगा, दैट यू मे नो. इफ नॉट देन take the angles as a minus d, a and a plus d, and you will find this. Next is again ratio ka hi question hai, to time ho gaya kafi. Ek aur question karte hain. A square minus b square upon a square plus b square is sin a minus b upon sin a plus b. So what kind of triangle it is? अच्छा, ऑल दीज क्वेश्चंस आर बेसिकली आस्क्ड इन JEE, बेसिकली IIT प्रीवियस ईयर IITs के क्वेश्चंस हैं, मेंस एडवांस ऑल मिक्स्ड. सो दिस इज द काइंड ऑफ क्वेश्चन दे आस्क इन द एग्जामिनेशंस. सो व्हाट वी डू नाउ, व्हाट वी डू, एनी आइडिया? वापस वही है, या तो साइड को एंगल में या एंगल को साइड में. व्हाट डू यू वांट टू कन्वर्ट? और वैसे ट्रायंगल, टाइप ऑफ ट्रायंगल की बात करें तो टाइप ऑफ ट्रायंगल में क्या होता है? टाइप ऑफ ट्रायंगल में होता है राइट एंगल, आइसोसेलस, स्केलिन, अक्यूट एंगल, इक्विलेटरल. बट मोस्टली इन जनरल जब भी कोई क्वेश्चन पूछा जाता है एंगल के बारे में तो मोस्टली आंसर 90 डिग्री ही आता है. दैट वी विल डू डे बाई डे, वी विल सी कि ऑलमोस्ट एवरीवेयर यू गेट 90 डिग्री. सो तुक्का अगर मारना हो तो आई कैन से दिस इज राइट एंगल ट्राइंगल. और इफ यू रिमेंबर, सी द फर्स्ट क्वेश्चन, आई सपोज यस, दिस फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या मिला है? साइन ए माइनस बी अपॉन साइन ए प्लस बी इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अपॉन सी स्क्वायर. सेम साइन ए माइनस बी अपॉन साइन ए प्लस बी यहां भी है. साइन ए माइनस बी अपॉन साइन ए प्लस बी, तो इसका वैल्यू होना चाहिए ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अपॉन सी स्क्वायर. सोचो अगर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर सी स्क्वायर हुआ तो ये इक्वालिटी होल्ड करेगा, और सी स्क्वायर होने का मतलब
पाइथागोरस थ्योरम, और पाइथागोरस का मतलब 90 डिग्री. सो ट्रायंगल इज सिंपल राइट एंगल ट्रायंगल. लेकिन ऐसा नहीं कर सकते, तो लेट्स ट्राई एंड फाइंड द आंसर. सो एक नेपियर्स एनालॉजी का अपना डेरिवेशन भी रह गया था, तो वहां और यहां सेम ही कॉन्सेप्ट है. कॉन्सेप्ट इज कि साइन रूल का यूज कब करते हैं. साइन रूल का यूज करते हैं व्हेन वी नीड टू कन्वर्ट साइड्स टू एंगल्स. सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल वाला जो पार्ट है, ट्रायंगल वाला वो अलग है, उसको भूल जाओ. उसके अलावा तो जब भी हमें साइड्स ऑफ एंगल में कन्वर्ट करना होता है, देन वी यूज दिस साइन रूल. कैसे? ए इक्वल्स टू लैम्डा साइन ए, बी इक्वल्स टू लैम्डा साइन बी, एंड सी इक्वल्स टू लैम्डा साइन सी. तो इफ इन सम क्वेश्चन यू आर एबल टू सेपरेट एंगल एंड साइड्स, तो उसको सेपरेट कर लेना चाहिए. फिर साइड वाले पार्ट से स्टार्ट करो और उसको एंगल में कन्वर्ट कर लो. जैसे इसके लिए थोड़ी जगह छोड़ देता हूं मैं. नेपियर्स एनालॉजी की बात करते हैं. टैन ए माइनस बी अपॉन टू इज ए माइनस बी अपॉन ए प्लस बी कॉट सी बाई. कैन वी सेपरेट साइड्स एंड एंगल? यस वी कैन. वी कैन राइट ए माइनस बी अपॉन ए प्लस बी इक्वल्स टू tan a minus b by 2 into tan c by 2. देखो cot उधर जाएगा, tan हो जाएगा. And then start with side वाला side. a minus b upon a plus b. And then convert it to angle. कैसे? Lambda sin a minus lambda sin b. देखो lambda common ले लिया. Upon lambda sin a plus lambda sin b. Now what is sine c minus sine d? 2 cos c plus d by 2 sine c minus d by 2. What about sine c plus sine d? 2 sine c plus d by 2 cos c minus d by 2. Sine by cos kya ho gaya? Tan a minus b by 2. Aur cos by sine kya ho gaya? Cot a plus b by 2. Now, a माइनस बी का तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन दिस a प्लस बी इज पाई माइनस सी, सोच लो. और cot 90 माइनस थीटा क्या होता है? tan थीटा. एंड दिस इज योर RHS. तो साइड को एंगल में कन्वर्ट करना हो, एंगल को साइड में कन्वर्ट करना हो, बोथ वेज वी कैन यूज द साइन रूल. यहां साइड को एंगल में कन्वर्ट करना आसान था, क्योंकि tan a by 2, a minus b by 2 का तो हमें साइन रूल पता नहीं. Now we will use this. Separate तो ऑलरेडी है sides और एंगल. Now think कि हमें क्या करना है, साइड से स्टार्ट करें या एंगल से स्टार्ट करें. तो एंगल से अगर स्टार्ट करेंगे तो आई विल से कि sin a minus b upon sin a plus b, that is RHS, equal to, याद है वो method? क्या किया था? साइन ए प्लस बी मल्टीप्लाई किया था. ऊपर साइन ए प्लस बी साइन ए माइनस बी इज साइन स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर बी, और साइन ए प्लस बी इज पाई माइनस सी, और साइन पाई माइनस सी साइन सी, तो दिस इज साइन स्क्वायर सी, विच विल बी के स्क्वायर ए स्क्वायर के स्क्वायर बी स्क्वायर के स्क्वायर सी स्क्वायर. That is a square minus b square upon c square, which is given that, ये हमें given है, कोई प्रूव नहीं करना है, तो ये कैंसिल हो गया, तो हमें मिला a square plus b square equal to c square, which will give you कि ट्राइंगल इज राइट एंगल एट a b या c, एक्चुअली c. नेक्स्ट क्वेश्चन, that's it. I have copied only these much questions. Okay. Thank you.